वेलकम टू दिस चैनल। आज के जो नोटिफिकेशन है रिज़ल्ट का नोटिफिकेशन है। यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट आया है असिस्टेंट कम टाइपिस्ट पोस्ट के लिए। ये नोटिफिकेशन आया है शेर कश्मीर यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चरल साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी ऑफ जम्मू की तरफ से। इसका टाइपिंग टेस्ट हुआ था 1 नवंबर से लेकर 10 नवंबर तक। अब इसका रिटन टेस्ट होगा 30 दिसंबर 2023 को। बाकी आप जो डिटेल में रिज़ल्ट है वो आप इनकी वेबसाइट पर देख सकते हो। इसके अलावा लिंक आपको इस वीडियो की कमेंट सेक्शन में भी मिलेगा। एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हो 22 दिसंबर से। वेबसाइट है www.scast.org। इस वीडियो में इतना ही।